भाई आज हमारे पास है 4 GT, 2 में लगा है रेड रूस्टर, एक में है SS मोटो 2x1 फैट कैन एंड एक में है गुरसेवक बिग शॉट। तो पहले हम सुनेंगे बिग शॉट की आवाज़। तो भाई अब आवाज़ सुनेंगे हम SS मोटो 2x1 फैट कैन की। तो अब रेड रूस्टर की स्लिप ऑन है ये भी, अब इसकी आवाज़ सुनते हैं।